अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि एसएसडीज की वीडियो अपलोड करता हूँ। ये 65 वोल्टेज का पीडी चार्जर, पावर डिलीवरी 3.0, मेड फॉर डिजिट यूएसबी पोर्ट। तो ये है मल्टी पोर्ट पीडी चार्जर विथ स्मार्ट एलईडी डिस्प्ले। मॉडल है इसका i8। ये केबल है इसकी। इम्पोर्ट AC 100 240 V50 16HZ टाइप सी। ये इसके 6 पोर्ट है टाइप सी। पावर चार्जिंग प्रोटेक्शन है। शॉर्ट मल्टी वोल्टेज सपोर्ट फॉर एनी डिवाइस 30% मोर